बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना अज़ीज़ कैटल फार्म यूट्यूब चैनल और मैं हूं शहजाद चौधरी। आज डेट है जी 13 अगस्त 2024 और दिन है जी आज मंगल का। शाम का टाइम है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो जानवर थोड़ी देर हुई है, इनको जो है वो हमने शेड के नीचे से निकाला है। तो माशाल्लाह जानवर अभी खाने पीने में लगे हुए हैं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह ओवरऑल जो है वो जानवर हमारे तंदुरुस्त हैं, फिट फाट हैं। अल्लाह ताला का शुक्र है जी। और माशाल्लाह टीम अज़ीज़ कैटल फार्म की वो भी माशाल्लाह फ़िट है। तो ये जी माशाल्लाह चेक करें फैसल साहब का, ये महमूद साहब का, और ये आ गया जी हमारे दोस्त हैं दानियाल साहब मुल्तान से, ये माशाल्लाह उनका आ गया। और ये है जी चौधरी रहमत अली साहब फ्राम लाहौर से, ये माशाल्लाह वाइट बुल नुकरा। और इसके साथ जो है ये भी चौधरी रहमत अली साहब का आ गया लाहौर से। इसको ये जी माशाल्लाह कलीम साहब का यूएसए से, ये आ गया जी अदनान साहब जर्मनी से, और ये है जी फैसल साहब का माशाल्लाह। और इसके साथ ये नवीद साहब फ्राम लाहौर से, और ये हबीब साहब का आ गया माशाल्लाह। ये आबद साहब का आ गया, आबद साहब फ्राम कराची से। ये दो जो हैं ये मोहसिन साहब की माशाल्लाह जोड़ी। तो असल में थोड़े से अभी सेंटर में जो है यहाँ पे है कीचड़ वगैरह, बाकी जानवर जो हैं हमारे वो खुश्क के ऊपर खड़े हैं। तो ये जी ये है जी हमारे दोस्त अब्दुर्रहीम साहब, ये माशाल्लाह उनका आ गया। और ये भी अब्दुर्रहीम साहब का आ गया। माशाल्लाह लगे हुए हैं हमारे जानवर सारे फीड के ऊपर। ये अबू बकर सदीक साहब का आ गया माशाल्लाह। ये है जी अदनान साहब का कराची से, और ये हुसैन साहब फ्राम कोरिया से। वैसे मेरे ख्याल में इस्लामाबाद से बिलोंग करते हैं वो। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह चेक करें जी, ये माशाल्लाह ये हमारे दोस्त हैं जी साहिद शेख साहब, माशाल्लाह उनका आ गया। और ये आ गया जी एहसान साहब का, सॉरी एहसन साहब फ्राम लाहौर से, एहसन साहब फ्राम लाहौर से, ये उनका आ गया। और ये आ गया जी अख्तर साहब का, ये जी ये एहसन साहब, और ये है जी अख्तर साहब का, और ये है जी ये साहिद शेख साहब का, और ये है हुज़ैफ़ा साहब का। चेक करें माशाल्लाह। ये मोहम्मद सईद साहब का शायद, ये है जी ये अबू बकर सदीक साहब का। आई थिंक जो पीछे था ये साहिद साहब के साथ खड़ा बछड़े के, उनका जो है वो मोहम्मद सईद साहब का था वो वाला। बाकी ये शाहिद साहब फुटवेयर वाले माशाल्लाह जी उनका आ गया। और ये है जी ये 9 नंबर टैग शाहिद साहब फ्राम कराची से, ये अबू बकर सदीक साहब का आ गया माशाल्लाह। और ये शाहिद साहब का आ गया फुटवेयर वाले। ये वकास साहब की माशाल्लाह फीमेल आ गई, ये भी वकास साहब का माशाल्लाह। ये मनीर साहब तुर्की से, ये उस्मान साहब के, ये अख्तर साहब का आ गया माशाल्लाह।
और ये है जी अंसारी साहब, ये भी अंसारी साहब का आ गया कराची से। ये आपी आयशा सदीका साहबा का कराची से। माशाल्लाह। ये अदनान साहब कराची से, ब्लैक ब्यूटी। और ये आसफ साहब हैं जी कराची से, ये उनका आ गया। और ये है जी अख्तर साहब का, ये अख्तर साहब का आ गया। ये कामरान साहब, ये माशाल्लाह जी कामरान साहब का है। और ये दोनों बछड़े जो हैं ये भी कामरान साहब ने लिए हैं अज़ीज़ कैटल फार्म से, हमने मंडी से लेके दिए उनको। तो माशाल्लाह जी चेक करें इनकी हाइट, ये जी माशाल्लाह मेरी हाइट के बराबर है। और ये चेक करें माशाल्लाह, ये तकरीबन 4 मन मीट वेट में, तकरीबन थोड़ा सा कम है मेरे ख्याल में, एक जो है वो मेरे ख्याल में पूरा है शायद। तो आउट क्लास माशाल्लाह साहिवाल में माशाल्लाह बगैर किसी दाग धब्बे के। ये जी माशाल्लाह, ये चेक करें माशाल्लाह सारे जानवर हमारे लगे हुए हैं खाने पीने में। ओवरऑल फार्म में माशाल्लाह रौनकें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं आहिस्ता आहिस्ता, अल्लाह ताला के करम फजल से, आप दोस्तों के प्यार मोहब्बत से। तो बाकी छोटी सी वीडियो मेरी, इसको लाइक करें, शेयर करें, दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।